तो चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना है। तो चलते हैं, अपने फ़ोन के सेटिंग को हम ओपन करते हैं। और जैसे हम अपने फ़ोन के सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो एक नया पेज हमें देखने को मिलेगा, जहां पर आपको बहुत सारा फीचर यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब गाइस आपको ऊपर की तरफ खींचना है और नीचे यहां पर आप ध्यान से देखिएगा, एडिशनल सेटिंग लिखा हुआ है। एडिशनल सेटिंग लिखा हुआ है, उस पर आपको क्लिक करना है। चलते हैं, एडिशनल सेटिंग पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे एडिशनल सेटिंग पर हम क्लिक करेंगे तो एक नया फीचर यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा, जिसका नाम है एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी, बिल्कुल सही सुना आपने, एक्सेसिबिलिटी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसी पर आपको क्लिक करना है, मतलब ओपन करना है। जैसे एक्सेसिबिलिटी वाले फीचर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक नया पेज देखने को मिलेगा, जहाँ पर बहुत सारे फीचर यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाएंगे। ये सारे फीचर बहुत उपयोगी हैं, बट आपको इसके बारे में पता नहीं होता है कि किसका यूज कहाँ पे होता है, इसलिए आपको ये फीचर समझ में नहीं आता है। लेकिन कोई बात नहीं, हम सब कुछ इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो जैसे गाइस इस पेज पे आप आएंगे तो आप ऊपर की तरफ यहाँ पर खींचेंगे, ऊपर की तरफ स्क्रॉल अप करेंगे और नीचे यहाँ पर गाइस देखेंगे एक्सेसिबिलिटी मेनू लिखा हुआ है। एक्सेसिबिलिटी मेनू लिखा हुआ है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलते हैं, एक्सेसिबिलिटी मेनू वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं। और जैसे एक्सेसिबिलिटी वाले मेनू वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ एक नया फीचर हमें देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर लिखा हुआ है शॉर्टकट, मतलब शॉर्टकट। तो ये जो शॉर्टकट वाला ऑप्शन है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आप सभी के लिए। इस फीचर से गाइस आपका अगर पावर बटन ख़राब होता है, आपका अगर वॉल्यूम बटन ख़राब होता है, तो आप यहीं से सारी चीज़ कर सकते हैं। अगर आपका पावर बटन या वॉल्यूम बटन काम नहीं कर रहा है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं से अपने वॉल्यूम को अप डाउन या मोबाइल को स्विच ऑफ ऑन कर सकते हैं। तो चलते हैं, इसे हम ऑन करते हैं शॉर्टकट वाले ऑप्शन को। ये पहले से गाइस डिसेबल होता है, इसे हमें अनेबल करना रहता है। तो चलते इसे हम अनेबल करते हैं। और गाइस जैसे हम इसे अनेबल करेंगे तो कुछ इस प्रकार का फीचर हमें देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको ओके कर देना है और जैसे ओके करेंगे तो आप देखेंगे ये बिल्कुल ब्लू टिक लग गया है, मतलब ये अब अनेबल हो गया है, जो कि पहले डिसेबल था। अब गाइस हमें यहाँ पर बैक आना है और नीचे यहाँ पर आप कोने में देखेंगे, बिल्कुल नीचे लास्ट कोने में देखेंगे तो एक मतलब आदमी का चित्र आपको देखने को मिलेगा। मतलब लगेगा कि एक आदमी खड़ा हुआ है, छोटा सा एक आदमी का चित्र आपको दिखेगा। तो उस पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे उस पर आप क्लिक करोगे तो गाइस आप देखेंगे बहुत सारा शॉर्टकट फीचर यहाँ पर हमें मिल जाएगा, जैसे असिस्टेंट, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग, पावर, वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप, रिसेंट ऐप, ब्राइटनेस डाउन, ब्राइटनेस अप, लॉक स्क्रीन। मतलब यहाँ से आप अपने फ़ोन को पावर ऑफ कर सकते हैं, एक्सेसिबिलिटी सेटिंग में जा सकते हैं, यहीं से वॉल्यूम को डाउन कर सकते हैं, यहीं से वॉल्यूम अप कर सकते हैं, यहीं से रिसेंट ऐप को देख सकते हैं, यहीं से अपने ब्राइटनेस को बढ़ा सकते हैं, यहीं से अपने ब्राइटनेस को डाउन कर सकते हैं, यहीं से फ़ोन लॉक कर सकते हैं। तो गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग यार हमें लगा। इससे गाइस अगर आपका पावर, वॉल्यूम बटन या फिर टच अगर आपका अगर काम नहीं कर रहा है कहीं पे, तो वहाँ अब आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहीं से आप अपने फ़ोन की लाइट को भी बढ़ा सकते हैं, लाइट घटा भी सकते हैं, स्क्रीन भी लॉक कर सकते हैं, उसे ऑन भी कर सकते हैं, वॉल्यूम भी बढ़ा सकते हैं, मतलब बहुत कुछ कर सकते हैं जो आपको शॉर्टकट यहाँ पर मिल जाएगा। तो ये तो हो गया एक्सेसिबिलिटी के अंदर पहला फीचर, जो गाइस हमें बहुत ज़्यादा पसंद आया। उम्मीद है आपको भी पसंद आया होगा। तो गाइस चलते हैं, अब दूसरे फीचर की तरफ बढ़ते हैं। मतलब एक्सेसिबिलिटी के अंदर जो नेक्स्ट फीचर है जो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है वो कौन सा है, चलिए उसके बारे में बात करते हैं। तो गाइस अभी आगे हमने वीडियो में आपको बताया था कि अगर आपके फ़ोन का जो साउंड होता है, स्पीकर जिससे आप बोलते हैं, जो इन जब आप फ़ोन लगाते हैं तो आपकी आवाज़ जो जाती है या फिर आपकी आवाज़ जो आती है, मतलब सामने वाला बंदा बोलता है वो आवाज़ आती है, या फिर आप बोलते हैं तो सामने वाले बंदे के पास जो आवाज़ जाती है। तो कभी कभी आपने देखा होगा या तो आपकी आवाज़ जाती नहीं है, या फिर अगर आवाज़ आपकी जाती है तो फिर बाहर वापसी आवाज़ आती नहीं है। तो आप सोचते हैं कि यार शायद हमारा फ़ोन ख़राब हो चुका है, हमारा स्पीकर काम नहीं कर रहा है।
तो उसके लिए गाइस आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आपको बैक आना है और बैक आने के बाद फिर से यहाँ पर एडिशनल सेटिंग जो लिखा हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है। और जैसे एडिशनल सेटिंग पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेगा एक्सेसिबिलिटी। तो पुनः एक्सेसिबिलिटी पर आपको क्लिक करना है और जैसे एक्सेसिबिलिटी पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे तो एक फीचर आपको देखने को मिलेगा, मोनो ऑडियो, MONO मोनो ऑडियो लिखा हुआ है। तो गाइस ये पहले से डिसेबल होता है, बस इसे आपको क्या करना है, अनेबल कर देना है। जब आप इसे अनेबल करेंगे तो आपके जो फ़ोन का स्पीकर है, अगर आपकी आवाज़ जाने में दिक्कत होती है या फिर आपकी आवाज़ जाने में दिक्कत होती है या फिर वापसी आवाज़ आने में अगर दिक्कत होगी, किसी भी प्रकार की अगर प्रॉब्लम होगी आपके फ़ोन में, तो ऑटोमेटिक यहीं से सही हो जाएगा। तो चलते हैं इसे हम अनेबल कर देते हैं। अब आप देखेंगे अगर आपकी पहले से अच्छी आवाज़ आएगी दोनों, मतलब पहले से काफ़ी बेहतर हो जाएगा। अगर नहीं आती थी तो आने लगेगी, अगर आती थी अच्छी तरीक़ा से नहीं आ पाती थी तो बिल्कुल अब क्लियर आवाज़ आएगी और क्लियर आवाज़ आपकी जाएगी। तो ये हुआ दूसरा फीचर जो हमें काफ़ी इम्पोर्टेंट लगा। और बहुत सारे फीचर हैं एक्सेसिबिलिटी के अंदर, लेकिन उसे हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताएंगे क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। ओके बाय।